औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला छींक को पसंद फरमाते हैं और जमाई को नापसंद फरमाते हैं। जब तुम में से किसी को छींक आए और वो अल्हम्दुलिल्लाह कहे तो हर उस मुसलमान के लिए जो उसे सुने जवाब में यरहमुकल्लाह कहना ज़रूरी है। और जमाई लेना शैतान की तरफ से होता है, लिहाजा जब तुम में से किसी को जमाई आए तो जितना हो सके उसको रोके, क्योंकि जब तुम में से कोई जमाई लेता है तो शैतान हंसता है।